एक लाल स्ट्रॉबेरी जैसी बिल्ली खेतों में दिखाई देती है। फिर उसे किसान उठाकर देखता है तो उसे वह बहुत अनोखी लगती है, इसलिए वह उसे अपने पास कैद कर लेता है। पर उसकी मां उसे ढूंढते हुए पूरे शहर में तहलका मचा देती है। फिर एक छोटा बच्चा उस लाल बिल्ली को ढूंढता है और उसे भगा कर ले जाता है और उसकी मां को वापस कर देता है। इस तरह शहर तबाही से बच जाता है।